मृत सागर पृथ्वी पर पानी के सबसे खारे पिंडों में से एक है, जिसमें साधारण समुद्री जल की तुलना में लगभग 10 गुना अधिक नमक है। यह अनुमान लगाया गया है कि पूरे मृत सागर में लगभग 37 बिलियन टन नमक है। मृत सागर के उच्च नमक के स्तर का मतलब है कि इसकी प्राकृतिक उछाल के कारण लोग इसकी सतह पर आसानी से तैर सकते हैं। नमकीन होने के साथ साथ मृत सागर पृथ्वी पर सबसे निचला बिंदु होने के लिए प्रसिद्ध है। इसकी सतह समुद्र तल से लगभग 423 मीटर नीचे है। हाईवे 90 दुनिया की सबसे निचली सड़क है, जो मृत सागर के इजरायल और वेस्ट बैंक किनारों के साथ चलती है। यह समुद्र तल से लगभग 393 मीटर नीचे है।